हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल कौशल्स फैम। मैं लेके आई हूँ आज आपके लिए आलू प्याज पनीर पराठा की रेसिपी। आटा मैंने लगा के तैयार कर लिया। आपको सॉफ्ट आटा लगाना है। उसके बाद ये रोटी बेल लेनी है। फिर मैंने स्टफिंग तैयार कर लिया। तो मैंने आलू प्याज पनीर हरी मिर्च और सूखा धनिया नमक लाल मिर्च थोड़ी सी कलर के लिए और ये डाला है। हरा धनिया मेरे पास अवेलेबल नहीं था। आप इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं अगर आप खाते हैं तो उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये मैंने देखो कितनी अच्छे से स्टफिंग करी है और इसको आपको हल्के हाथ से बेल लेना है। इस पर पहले थोड़ा सा सूखा आटा लगाइए और उसके बाद इसको बहुत ही हल्के हाथों से बेलिए। वीडियो फास्ट फॉरवर्ड पे है बट ये मैंने बहुत ही हल्के हाथों से बेला। देखो मेरा पराठा बिल्कुल नहीं फटेगा और एक एक जगह स्टफिंग बहुत ही अच्छे से आपको दिखाई देगी। और मैंने सिंगल लेयर में बनाया है ये पराठा। आपका आटा थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए और आलू आप हमेशा कद्दूकस में मैश करिए तो उससे बहुत अच्छे बनते हैं पराठे। ये मैंने तवे पे डाला है। ये देखिए मैंने कितना बिग साइज़ का पराठा बनाया है। मेरे से छोटे पराठे नहीं बनते, बड़े ही पराठे बनते हैं। और ये देखिए इसको हम अच्छे से घी तेल जो भी आप सेकते हैं, मैं देसी घी में सेक रही हूँ। और इसके मैंने ऊपर से, मैं तवे पे कम घी लगाती हूँ, मैंने ऊपर से घी लगाया। हमारा पराठा है तैयार। बाय बाय।